أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. پچھلی مرتبہ جو آیت نمبر 20 سورہ البقرہ کی جس کی تشریح ہوئی تھی، یہ اس آیت کے آخر کا حصہ ہے منافقین سے متعلق. تفصیل گزر چکی اس کی کہ اللہ اگر چاہتا تو ان کی سماعت ختم کر دیتا، ان کی بصارتیں، ان کے دیکھنے کی طاقت بھی ختم کر دیتا، اور اللہ ہر بات پر قادر ہے. منافقین کا تذکرہ یہاں ختم ہو گیا. وہ جو ڈیفینیشن تھی تین جن سے شروعات ہوئی تھی اس صورت کی، پہلے ایمان لانے والے کون ہیں ان کے بارے میں بتایا تھا، پھر کافر کون ہے اسے ڈیفائن کیا تھا، اور منافق کون ہیں اسے زیادہ تفصیل کے ساتھ میں زیادہ آیات کے اندر بتایا گیا. اس آیت کو میں نے دہرایا، اس آیت کا یہ حصہ، آخر کا حصہ میں نے دہرایا اس لیے کہ پچھلی مرتبہ جہاں ختم کیا تھا وہاں یہ تفصیل چل رہی تھی کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر پر، اللہ ہر بات پر قادر ہے. اس پہ آرے سماجی کہتے ہیں ہر بات پر قادر ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ امپاسبل کو بھی کرے، اسمبھو ناممکن کو بھی اللہ کر سکے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے. جو چیزیں ممکن ہیں انہیں ان میں سے ہر کام اللہ کر سکتا ہے، تو جو ممکن ہے ان میں سے ہر کام تو انسان بھی کر سکتے ہیں، کوئی فرق ہی نہیں ہوا. بہرحال یہ بحث تو الگ ہے، میں مختصر دہرا دوں اسے جو میں نے پچھلی بار ہے سماجوں کے بارے میں بتایا تھا. کہ مثلا وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں کہ کیا خدا اپنے جیسا دوسرا خدا پیدا کر سکتا ہے؟ تو اگر کوئی یہ کہے کہ ہاں کر سکتا ہے تو دو خدا ہو جائیں گے ایک ہی جیسے، اور خدا تو وہی ہے جس جیسا کوئی نہیں، تو پھر ان میں سے ایک بھی خدا نہیں ہوگا. اور اگر کوئی یہ کہے کہ نہیں کر سکتا تو دیکھو پھر ایک بات تو ایک کام تو ایسا ہوا جو خدا نہیں کر سکتا. یہ منطق کی باتیں ہیں، منطق کے علم میں، اور یہاں پر منطق کے علم کا کاؤنٹر پارٹ یہاں نیائے درشن تھا، تو جس میں لوگوں کو گھما دیا جاتا ہے، باریکی پکڑ نہیں پاتے. یہ دلیل نہیں ہے، یہ بہت بوگس سوال ہے، لیکن بڑا اہم محسوس ہوتا ہے. ایسے گھما دیا جاتا ہے کہ ذہن اصل نقطے سے ہٹ جاتا ہے. یہ بس اس طرح کی باتیں ہیں. مثلا ایسا سوال کہ کیا خدا کسی بیٹے سے اس کے باپ کو پیدا کر سکتا ہے؟ اب میں نے ایک ساتھ میں رکھ دیا، تو اگر کہیں ہاں کر سکتا ہے تو یہ باپ ہو گیا، وہ بیٹا نہیں ہوا. باپ کی تو ڈیفینیشن یہی ہے کہ جس سے دوسرا پیدا ہو. یہ سوال غلط ہے. کچھ قانون اللہ نے بنائے، اور کائنات میں اس کے جتنے قانون ہیں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ بدلتے نہیں. لوگوں کی اسٹڈی میں غلطی ہو سکتی تھی، کبھی یہ سمجھتے تھے زمین رکی ہوئی ہے تب بھی زمین گھوم رہی تھی، اب زیادہ یقینی طور پر معلوم ہو گیا وہ قانون کبھی بدلتے نہیں. آپ ہزاروں سال بعد کا حساب لگا سکتے ہیں کہ کس دن دنیا کے کس مقام پر کب سورج نکلے گا، کب دنیا کے کس حصے میں چاند گرہن ہوگا، اس لیے کہ قانون بدلتے نہیں کائنات میں. جن چیزوں سے یہ حساب لگائے جاتے ہیں وہ نہیں بدلیں گی، نہ ان کی رفتاریں بدلیں گی، نہ ان کے فاصلے بدلیں گے، نہ ان کا آربٹ، مدار جس میں گھوم رہے ہیں، نہ وہ بدلے گا. اس سے یہ حساب لگائے جاتے ہیں، وہ حساب آج بھی وہی ہیں، وہ سینکڑوں سال بعد کی کسی ڈیٹ کا کسی مقام کا لگائے تو بھی وہی ہوگا. یہ بات اللہ نے خود قرآن شریف میں فرما دی ہے، ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، اللہ کے قانون میں تمہیں تبدیلی نہیں ملے گی. اور آریہ سماجی تو وید کو مانتے ہیں، وید کے منتر نے بھی یہ کہا ہے ادب دانی وروات سے بتانی، اس کا مطلب بھی یہ کہ اللہ اس کے جو قانون ہیں وہ کبھی بدلتے نہیں. جو مالک ہے جس نے خود قانون بنایا وہ چاہے تو بدل دے، اس نے یہ اعلان کر دیا کہ میں بھی نہیں بدلوں گا، اس کو پاور ہے بدل سکنے کی، لیکن اس نے خود یہ اعلان کر دیا کہ جو میں نے امپلیمنٹ کر دیا انہیں میں نہیں بدلوں گا. تو جب یہ اعلان کر دیا تو نہیں بدلے گا. سوال اللہ کے ساتھ میں اس بات کا نہیں ہوتا کہ کیا وہ کچھ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، یہ سوال ہی نہیں اٹھتا ہے. وہ تو ہے وہی جو سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن
जो उसने कानून बना दिए उसके खिलाफ वो करेगा नहीं। मिसाल के तौर पर जमीन पर जिसे अवतार कहते हैं, यहां पर हिंदुस्तान के बहुत से मजाहिब के लोग जो अवतार मानते हैं कि जमीन पर खुदा इंसानी शक्ल में आता है, तो सवाल वहां यह नहीं कि आ सकता है या नहीं आ सकता, वो सब कुछ कर सकता है, वो आता नहीं, ये उसने कानून रखा है। अब इसकी बहुत तफसीलात है क्यों नहीं आता, उसमें क्या हिकमतें हो, क्या मसले होते हैं, खुद इंसानी शक्ल में वो नहीं आता, आ सकते का सवाल उठते ही नहीं उसके बारे में। ऐसे ही कुछ यहां पर चीजें डिफाइन कर दी, ये डेफिनेशन भी उसी की तरफ से है, बाप वो है उसी के कानून की है, जिससे तौलीद होगी या जिससे प्रोक्रिएशन होगी, जिससे बच्चा पैदा होगा उसे बाप कहा जाएगा, ये डेफिनेशन है। अब ये डेफिनेशंस नहीं बदलेंगी जो उसकी मुकर्रर की हुई, ये उसी की मुकर्रर की हुई है, उसको आप अपनी जबान में कुछ और कह लें, बाप नहीं रखें उसे फादर कहें, उसे कुछ और कहें, किसी और जबान में कोई और नाम रख लें, तो ऐसे ही यह है कि बात इसकी नहीं हो रही कि वो कर सकता है या नहीं कर सकता किसी को पैदा। जब उसने कहा मेरे जैसा कोई नहीं, तो वो अपने जैसा किसी और को पैदा नहीं करेगा, तो ये सवाल उठेगा ही नहीं कि वो ये कर सकता या नहीं कर सकता। ये कानून है उसका कि उस जैसा कोई कभी नहीं है ना होगा, ये उसी का बताया हुआ कानून है, तो वो इसके खिलाफ नहीं करेगा। तो इसलिए सवाल ही गलत है, ये गलत सवाल के अंदर उलझाते हैं। जहां तक पॉसिबल और इम्पॉसिबल का सवाल है, क्या मुमकिन है और क्या नहीं मुमकिन, ये इंसान के लिए उठता है सवाल, और पॉसिबल और इम्पॉसिबल, संभव और असंभव का ताल्लुक होता है इल्म से, ज्ञान से। जहां तक हमारा इल्म पहुंच जाता है, जिस चीज को हमारा इल्म एनकंपास कर लेता है, इहाते में ले लेता है, वो चीज पॉसिबल हो जाती है। जब तक हमारा इल्म किसी जगह तक नहीं पहुंचता, किसी चीज तक, किसी प्रोसेस तक, उस वक्त तक वो चीज इम्पॉसिबल रहती है, नामुमकिन। नामुमकिनात लगातार मुमकिनात में बदलती चली जा रही हैं, इम्पॉसिबल लगातार वक्त के साथ पॉसिबल बनते चले जा रहे हैं। अब से 50-100 साल पहले कोई अगर ये कहता कि 3000 किलोमीटर एक मैच हो रहा है, उसे हम लाइव देखेंगे, तसव्वुर में भी नहीं आता। खाली इतने ही नहीं कि इंसान सोचता शायद कुछ दिनों बाद हो जाए, कहते क्या गैब का इल्म है तुम्हारे पास, तुम देखोगे। इंसान की किसी इमेजिनेशन ही में नहीं आता कि ये कभी मुमकिन होगा, ये नामुमकिन है, कोई तार भी नहीं जा रहा बीच में से, और लाइव देखेगा ये नहीं कि रिकॉर्डिंग देखेगा, वो मुमकिन हो गया। अब किसी बच्चे के भी जहन में नहीं आता ये कैसे हो रहा है, ये तो होता है, हम जब किसी पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे चैनल को जब ट्यून करते हैं तो आ जाती है पिक्चर, उसके जहन में ये ख्याल भी नहीं आता कि कभी मुश्किल था, मुश्किल नहीं नामुमकिन था, ये ज्यादा पुरानी बात नहीं जब नामुमकिन था। इल्म पहुंच गया इंसान का वहां तक, उस प्रोसेस तक कैसे मुमकिन होगा, जब तक इल्म नहीं पहुंचा था वो कहता था ये तो इम्पॉसिबल है, नामुमकिन है बिल्कुल। इंसान ने बहुत सी चीजें, अभी हाल में रफ्तार बढ़ गई है, जो नई आविष्कार इजादात इन्वेंशन होती चली जा रही है, डिस्कवरीज लगातार, जो पहले नामुमकिन था वो मुमकिन होता चला जा रहा है, इसलिए कि इल्म बढ़ता जा रहा है वक्त के साथ। इल्म से ताल्लुक है किसी चीज के मुमकिन और नामुमकिन होने का। जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा इम्पॉसिबल चीजें पॉसिबल बनती चली जाएंगी। हम किसी चीज को नहीं कह सकते सिवाय उसके के जो अल्लाह ने साफ अपने कलाम में वाजे तौर पे जैसे कह दिया ये इंसान नहीं कर सकेगा, उसके अलावा हम तो किसी भी चीज को अब नहीं कह सकते, इतनी तेजी के साथ में चीजें बदल रही हैं। किसी चीज को नहीं कह सकते कि ये नामुमकिन, हो सकता है आगे मुमकिन हो जाए, सिर्फ वो जिसे अल्लाह ने अपने कलाम में कह दिया ये नहीं होगा, उसके अलावा किसी चीज को अब नामुमकिन कहें ही नहीं, हमारी अकल चाहे जितनी हैरान हो। देखिए ये ग्राफिकली समझाया मैंने, इंक्रीजिंग नॉलेज विद टाइम, वक्त के साथ, ये वक्त चल रहा है स्ट्रेट लाइन, उसका ग्राफ है, वक्त आगे बढ़ रहा है, और इसमें ये है मौजूदा इस टाइम का, इस टाइम स्केल के ऊपर इस वक्त में हम यहां हैं मान लीजिए, वक्त के साथ आगे बढ़ते चले जाएंगे, जिधर ये एरो का निशान है
इसमें जहां तक हम ये हमारा इल्म बढ़ रहा है वक्त के साथ, यूं समझ लिए वक्त के साथ ये इल्म की लाइन है, नॉलेज के, ज्ञान की। तो अब इससे पीछे की जिन चीजों तक हमारा इल्म पहुंच चुका, ये था, ये गुजर गया, पीछे का हिस्सा पास्ट, माजी, अतीत हमारा, इसमें चीजें हमारे पॉसिबल हो गई, हमारा इल्म वहां तक पहुंच गया था। आगे फ्यूचर में बहुत सी चीजें ऐसी हैं कि जहां तक हमारा इल्म अभी नहीं पहुंचा है, ये वक्त और इल्म की कंबाइंड लाइन है, हमारा इल्म अभी नहीं पहुंचा, वो इम्पॉसिबल है। लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, ये लकीर भी इल्म की, ये प्रेजेंट की, ये आगे बढ़ती चली जाएगी इस इल्म की लकीर में। और अब ये हिस्सा जो लाल रंग से आप देख रहे थे इम्पॉसिबल वाला, ये पॉसिबल वाले हिस्से में आ जाएगा और इम्पॉसिबल इधर हो जाएगा आगे, वहां तक अभी हमारा नहीं पहुंचा, वो चीजें नामुमकिन है, पीछे जितनी चीजें मुमकिन थी वो मुमकिन हो गई। तो इम्पॉसिबिलिटीज लगातार पॉसिबिलिटीज में बदलती चली जा रही हैं, बदलती चली जाएंगी इल्म बढ़ने के साथ। इंसान का इल्म कहां तक जाएगा हमें नहीं मालूम, लेकिन जहां तक भी जाए उसकी एक लिमिट होगी, एक हद होगी, असीम, लामहदूद, इनफाइनाइट नहीं होगा, कहीं किसी जगह जाके इस इल्म की हद आएगी, वहां जाके वक्त भी खत्म हो जाएगा, टाइम खत्म हो जाएगा, वहां जाकर इंसान के इल्म की आखिरी इंतहा, आखिरी लिमिट, हद आ जाएगी, सीमा। उससे पहले की चीजें उसके लिए पॉसिबल, उसके आगे की कुछ ना कुछ उसके लिए आगे बहुत कुछ इम्पॉसिबल, नामुमकिन रह जाएगा। जहां तक इंसान का इल्म पहुंचता है उसके आगे फिर जहां नहीं, उसके आगे टाइम ही खत्म हो जाएगा, उसके आगे इल्म का बढ़ना खत्म हो जाएगा, तो उसके आगे की चीजें उसके लिए इम्पॉसिबल रह जाएंगी, वहां तक की चीजें सब पॉसिबल हो जाएंगी, मुमकिन हो जाएंगी। अल्लाह का इल्म माजी, हाल, मुस्तकबिल, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर सब पर हावी है। वो ये नहीं है कि आज आगे की चीजें नहीं जानता, हम आगे की चीजें नहीं जानते, हमारा इल्म आगे नहीं पहुंचा है, उसका इल्म एनकम्पास किए हुए, घेरे में लिए हुए मोहित है मुस्तकबिल को भी, भविष्य को भी। इसका ताल्लुक इल्म से है, मुमकिन नामुमकिन, जब उसका इल्म की कोई हद नहीं है आगे, इंसान के इल्म की हद आ जाएगी, उसके इल्म की जब आगे कोई लिमिट नहीं है तो फिर नामुमकिन उसके लिए कुछ होगा नहीं। स्वामी दयानंद ने नामुमकिन इसलिए कह दिया अल्लाह के लिए कुछ चीजों को, कि साहब नामुमकिन को वो भी नहीं कर सकता। अपने जमाने में अपनी अकल से उन्होंने अल्लाह की, अपनी कुदरत से, अपने सामर्थ से उन्होंने अल्लाह की सामर्थ और अल्लाह की कुदरत को नापा, कि जो चीज उनकी अकल कह रही है उस दौर तक, उस जमाने तक नामुमकिन, वो अल्लाह के लिए भी नामुमकिन हो जाएगा। उसका इल्म आगे है। स्वामी दयानंद के जमाने में हजारों चीजें वो थी जो नामुमकिन थी, जो आज मुमकिन हो गई। तो किसी चीज को भी वो कह ही कह सकते थे कि ये नामुमकिन होगा, जब तक वर्ड ऑफ गॉड नहीं कहेगा ये नामुमकिन होगा। तो इन्नल्लाह अला कुल्ली शयइन कदीर, कदीर मैंने बताया था लफ्ज, हर बात पर कादिर है, ये लफ्ज इसी से कुदरत बना है, ये कदर से बना है, और कदर के माने होते हैं एस्टिमेट, इसी से तकदीर बना है लफ्ज, उसी मादे से, उसी मूल धातु से अरबी। तो अल्लाह का जो एस्टिमेट है वो हमेशा हमारे एस्टिमेट में गड़बड़ भी हो जाती है, अंदाजे लगाते हैं आगे के एस्टिमेट, अल्लाह का एस्टिमेट बिल्कुल एक्यूरेट होगा, उसका बनाया हुआ है कि ये सब ऐसे होगा आगे, तो फिर वो वैसे होगा। ये है अल्लाह, इन अल्लाह अला कुल्ले शयइन कदीर। और मैंने यहां पर चूंकि एक आर्य समाज का एक एतराज आता है तो मैं उसको मैंने डिस्कस कर लिया, पिछली मरतबा इस पॉइंट को अधूरा छोड़ दिया था। अब हम आगे आ रहे हैं, मुनाफिकीन का डेफिनेशन खत्म हो गई। मैंने आपको बताया था सूरह फातिहा दुआ कि अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा दे हिदायत का, उसके बाद फिर उस दुआ के बाद हिदायत की बात शुरू हुई, पूरा कुरान हिदायत है। शुरू में कुछ डेफिनेशंस हैं, ईमान वाले कौन, काफिर कौन, मुनाफिक कौन। अब मजमून शुरू हो रहा है असल यहां से, इसके बाद से। या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए दुनिया के इंसानों, देखिए खिताब सारी दुनिया के इंसानों से है, ये आपसे नहीं है, सिर्फ मुसलमानों से नहीं है, सिर्फ उनसे नहीं है जो अपने आप को ईमान लाने वाला कहते हैं, एड्रेस सबसे है। एक एनवेलप
मैं आपके हाथ में दूं और उस एनवेलप पर आप बहुत से लोगों के दरमियान में बैठे, उस पर यह लिखा हो ऊपर ही आप सबके लिए, तो चुपके से पढ़ के रख देंगे उसे, उसका मैसेज। हमारे पास इनविटेशन कार्ड्स आते हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन है, तंजीम है, उसमें बहुत से लोग हैं। अब सबके नाम का कार्ड अलग अलग भेजने वाले नहीं लिखते, अक्सर वही लिख देते हैं वर्क के सारे मेंबरान, और वो मेरे हाथ में पकड़ा देते हैं। मेरी क्या जिम्मेदारी है? किसी को इत्तला नहीं दूं, उसे अपनी मेज पर रख लूं, मैं मेरे हाथ पे दिया था, मुझ तक पहुंचा। ये खयानत होगी, ये बेईमानी होगी अगर मैं सबको इत्तला नहीं दूं, इसलिए सबके लिए था, मुझ तक अगर पहुंचा तो ये मेरी जिम्मेदारी हो गई कि मैं उन सब जिन जिन के लिए था उन सबको मैं बता दूं कि ये आपका इनविटेशन है, वो आपका वलीमे में जाना है आपको, फला जगह फला तारीख को फला साहब ने बुलाया। और वो शख्स बेईमान होगा जो भूले नहीं, जानबूझकर उसको रख ले अपने पास। ये खयानत हुई, या तो मैं लू नहीं उसे, ये सब मैं नहीं कह सकूंगा सबसे, आप किसी और को दे दीजिए, और मैंने लिया है तो मेरी जिम्मेदारी हो गई कि मैं सबको बताऊंगा। ले लेने का मतलब यह है कि मैंने कमिट कर लिया, एक वादा कर लिया कि मैं पहुंचाऊंगा, यह वादा शामिल हो गया उसके अंदर, यह अहद खुद ब खुद शामिल हो गया, बगैर इसके कह रहे कि अल्लाह कसम खुदा की कसम मैं पहुंचा दूंगा, बगैर उसके एक वादा शामिल हो गया। या योहन्नास, ए दुनिया के इंसानों, पहुंचा आपके पास ये लिफाफा जिसके अंदर यह था, या तो उठा के फेंक दीजिए कि साहब मेरे बस का नहीं है, इस कलाम को मेरे पास से ले जाइए, मेरे हाथ में मत दीजिए। और अगर आप अपने हाथ में ले रहे हैं, उसके बेरर बन रहे हैं, उसके हामिल बन रहे हैं, तो फिर आपकी जिम्मेदारी हो गई कि आप दुनिया के इंसानों के सबके लिए है, तो आप दुनिया के इंसानों को पहुंचा दें जहां तक आपके लिए मुमकिन हो जितना। ये तो सिर्फ इस एड्रेस से जिम्मेदारी बन जाती है, इस एड्रेस करने के अंदाज से ये जिम्मेदारी जो है ये बन जाती है कि अब आपको पहुंचाना है। अब आगे बात चल रही है, या योन्नास वबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम, ए दुनिया के इंसानों, बंदगी करो अपने रब की जिसने तुम्हें तख्लीक किया, क्रिएट किया, पैदा किया। दो अल्फाज आए हैं, रब और खलक़कुम, जो तुम्हारा खालिक है, जिसने तुम्हें तख्लीक किया, या मैं अरबी का लफ्ज बोल रहा हूं, मतलब जिसने क्रिएट किया, पैदा किया। रब जो है वो रब भी बहुत से होते हैं, खालिक भी बहुत से होते हैं। कुरान ने कहा रब, रुबूबियत का मतलब है किसी का विकास करना, किसी का इर्तिका करना, किसी को आगे ले जाना, ऊंचा उठाना, उसको मेंटेन करना, उसकी सब जरूरतें पूरी करना, खाली जरूरतें पूरी करना नहीं उसी, बल्कि उसको उठाते चले जाना आगे, परवरिश, परवान चढ़ाना। तो जो ये करता है वो रब होता है, वो रब इंसानों में भी होते हैं छोटे लेवल के। कुरान ने कहा कि दुआ करना अपने वालदेन के लिए, मां बाप के लिए, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ए मेरे रब इन दोनों पर रहम फरमा, ये मेरे रब बने हुए थे जब मैं बच्चा था, तो इन्होंने मुझे यहां, ये मुझे यहां तक लाए हैं, रुबूबियत का काम इन्होंने अंजाम दिया है। कमा रब्बयानी, इन्होंने मेरी रुबूबियत का काम अंजाम दिया है, इन्होंने मेरी परवरिश की है, मुझे यहां तक लेकर आए हैं, वरना मैं तो होता ही नहीं। तो आप बड़े रब हैं, आप इन पर रहम फरमाइएगा, आप इन सब के रब हैं। कुरान ने कहा खालिक भी बहुत से होते हैं, फतबारकल्लाहु हसनुल खालिकीन, खालिकीन जितने खालिक हैं उन सबसे ऊपर वो है अहसनुल खालिकीन, कोई खालिक जितने खालिक हैं दुनिया में उनके बर, उनके दर्जे का कोई उसके बराबर, उस खालिक के बराबर कोई खालिक नहीं पहुंचता। क्रिएटर्स बहुत से, तो खालिक किसे कहते हैं? खालिक कहते हैं उसे किसी चीज से कुछ और बना देना, इसे कहते हैं तख्लीक। तो इस पेंटिंग के जो खालिक हैं, ये क्या बात है, बड़े अच्छे हैं, उन्होंने कुछ बनाया, कुछ चीजें मौजूद थी, उनसे कुछ बनाने को तख्लीक कहते हैं। अरबी जबान में बहुत से अल्फाज हैं, जब कुछ नहीं था उससे बना दिया, इसे खालिक नहीं कहते, बदा उसके लिए और अल्फाज है। जब फातिर बदा वजूद में ले आया, कुछ नहीं था, ये इंसान नहीं कर सकता, कुछ है उससे कुछ कर लेता है, लेकिन ये कि इंसान सारे खालिक से सबसे अच्छा बड़ा खालिक वो है,
उसके दर्जे तक नहीं पहुंच सकता कोई, अहसनुल खालिकीन कहा। अब ऐ दुनिया के इंसानों, पहले तुम्हें इन दोनों अल्फाज के मतलब समझाए आपको। अपने अल्लाह भी तो कह रहे थे अपने रब के बंदे बनना, बंदगी करना, जिसने इसलिए कि तुम्हें तखलीक भी उसने नहीं किया, तुम्हें पैदा उसने किया। तखलीक किसी चीज से कुछ कहीं बहुत ऐसी चीज थी जैसे मिट्टी से घड़ा बन गया, जैसे कलर्स और पेपर से एक पेंटिंग वजूद में आ गई, ऐसे उसने तुम्हें, तुम कुछ नहीं थे, बड़े हकीर थे और तुम्हें यहां तक ले आया, उसने किया ये। और सारी कायनात को ऐसे ही लाया है, वो कायनात भी उसी की। तो फिर उस कायनात में कानून भी उसने रखे, कोई दुनिया में दावा करने वाला नहीं कि मैंने रखे ये कानून के सूरज किस वक्त निकलेगा और किस वक्त गुरूब होगा। तो फिर उसने कानून कायनात में रखे, तुम्हारे कानून उसने अपने पास से, तुम्हें आजादी दी थी, भेज दिए कि तुम इन कानूनों पर अमल करना। तो फिर बंदे होने का मतलब यह है कि तुम्हें उसके कानून पर अमल करना है। बंदे होने का मतलब यही नहीं है तेरे सिर्फ उसी की, हम कहते हैं उसी की इबादत करो, कहते हैं इसका मतलब ये समझते हैं उसके आगे, उसके बजाय बुतों के आगे मत तुम सिर्फ जो पूजा करना, ये पूजा तक नहीं है बात। ज़हनों के अंदर ये आ जाता है जब तर्जुमा हमारा उर्दू में इबादत का मतलब ही कुछ और हो जाता है, अरबी की इबादत से बदल जाता है। तो जब ये आता है सिर्फ उसी की इबादत करना, तो मतलब हम ये समझते हैं कि मूर्तियों की मत करना पूजा, सिर्फ उसी के कानून जो है। जब तुम उसके बंदे हो गए तो फिर बंदगी तो 24 घंटे की होती है, सोते जागते हर वक्त की होती है। 8 घंटे की ड्यूटी आवर्स होते हैं एक एम्प्लॉय के, 7 घंटे के, ये जितने भी हो जिसके, वो ईमानदारी से पूरे कर दे तो सैलरी ड्यू हो गई, नहीं करते बाकी वक्त में काम, हमारा तो इतना ही टाइम था, वो हमने ईमानदारी से अगर दिया है तो सैलरी देनी है एम्प्लॉयर को। जो कोई गुलाम हो तो ये नहीं कह सकता कि साहब ये 2 घंटे और किस बात के, वो तो 24 घंटे का होता है। तो बंदगी जो है वो तो हर मोमेंट की होती है। उसने जो कुछ कहा, उसने जैसे, उसने तो जो कानून यहां रख दिया, खुद ये कह दिया कि मैं भी इसमें तब्दीली नहीं करूंगा, चेंज नहीं करूंगा, वो कर सकता है उसके बनाए हुए, नहीं करूंगा। तो जब वो खुद उसी कानून की पाबंदी कर रहा है जो उसने इंप्लीमेंट कर दिया है, तो तुम बंदे हो ना, तो बंदगी यह है कि फिर तुम उस कानून से बाहर नहीं हटोगे। तो यह है असल में बंदगी का मतलब, खाली पूजा नहीं। ऐ दुनिया के इंसानों, तुम्हें तखलीक उसने किया, सारी कायनात को उसने तखलीक किया, कुछ नहीं थी वहां से निकालकर लेकर आया, तुम कुछ नहीं थे, तुम्हें इस जगह तक लाया, यहां कानून कुछ रख दिए। तो तुम्हें इस यूनिवर्स में जो कानून है, अगर तुम उनके खिलाफ चलोगे तो तबाह हो गए। यहां कुछ कानून है, यहां पेड़ बहुत ज्यादा मत काटना, इकोलॉजिकल बैलेंस मत बिगाड़ना, तबाही आ जाएगी तुम्हारे ऊपर, ये जहां जो करेगा तबाही आएगी। तो इस यूनिवर्स में जो कानून रखे उनसे टकराते हुए मत चलना, उनको फॉलो करना। और कुछ कानून उसने तुम्हारे लिए, तुम्हारी जात के लिए उसने डायरेक्ट वही की तुम्हारे पास भेजे नबी के जरिए, उनसे टकराओगे, उनसे टकराते हुए चलोगे तो भी तुम्हारा नुकसान है, वो तुम्हारी रुबूबियत के लिए है, तुम्हारे इर्तिका के लिए वो कानून, तुम बढ़ोगे, रब है वो, तुम तबाह होगे अगर तुमने उनकी खिलाफ वर्जी की। तो इसलिए तुम्हें यही करना है, बंदे बनकर रहना है। वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुम्हें ही नहीं, तुमसे पहली नस्लों को भी उसी ने तख्लीक किया था, पैदा किया में तो असल में आ जाता है ना, और ज़बानों में वर्ड्स ही नहीं है बहुत से, पैदा किया का यही मतलब भी कुछ नहीं था और हो गए, पैदा ही किया का ये मतलब भी, उसे भी हम पैदा किया कहते हैं, किसी चीज से कुछ बना दिया तो तख्लीक किया, ये अरबी में अलग अलग लफ्ज हैं। तुमसे पहले के लोगों को भी उसी ने तख्लीक किया था, पहले के जो लोग गुजरे वो कम डेवलप्ड थे, उनके पास दुनिया की चीजें कंट्रोल की कम थी, साजो सामान कम थे, इजादात कम थी, वहां उनका इल्म बाहर कम आया था, तो वो उसे हम कहते हैं इंटेलिजेंस लेवल कम था। तुम ज्यादा उनके मुकाबले में विकसित हो, ज्यादा तुम उनके मुकाबले में ऊपर उठे हुए हो तुम्हें, ये एक लगातार एक प्रोसेस है इंसान को जो वो इवॉल्व करता चला जा रहा है, इर्तिका उसका विकास होता चला जा रहा है। क्या पिछले लोगों को देख लो, उनको भी हमने किया था, अब तुम उनसे ऊपर हो नहीं हो, उनसे आगे बढ़े हुए,
तो फिर अब वो जो कुछ बता गए हैं अगर कहीं गलती की थी उस पर करोगे अमल या उस पर करोगे जिसने उन्हें भी तख्लीक किया था और तुम्हें वहां से और ऊपर ले आया उन लोगों से। तो इसलिए ये बड़ा अहम हिस्सा है कि पिछलों को भी हमने किया था तख्लीक, ताकि तुम ये रब जो कहा ताकि तुम ये गौर कर लो कि तुम और आगे की नस्लें और ऊपर तुम्हें उठाता चला जा रहा है तो उसके कानून पर चलोगे, यही बंदगी है। लअल्लकुम तत्तकून, कुरान हमेशा सिर्फ हुक्म नहीं देता, सिर्फ रूल्स नहीं बताता, यह भी बताता इससे होगा क्या। यह हमेशा हर जगह पर कुरान ने किया है, इसका रिजल्ट क्या निकलेगा तुम परख लेना, इसे प्रैग्मेटिक टेस्ट कहते हैं, करके देख लो रिजल्ट ये निकलेगा, रिजल्ट बता दिया पहले से। तो पूरा कुरान रैशनल है, पूरा कुरान प्रैग्मेटिक टेस्ट देता है कि तुम ये करोगे तो तुम्हारे अंदर ये हो जाएगा। इसमें किसी के का फतवा इसमें इंटरफियर ना करे। तुम रोजे रखोगे, कहा गए कुतिबा अलैकुम सियामु कमा कुतिबा अललज़ीना क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, तुमसे पिछले रोजों पे लोगों पे भी रोजे फर्ज किए थे, तुम पर भी कर दिए, तुम्हारे अंदर इससे तकवा पैदा हो जाएगा। अगर तकवा पैदा नहीं हुआ है तो रोजे नहीं रखे थे आपने, फाके कर रहे थे। ये कुरान ने टेस्ट दिया है, कुरान ने टेस्ट दिया, इन सलात तनाल फाशाए वल मुनकर, नमाज से तुम्हारे अंदर सब बेहयाइयां निकल जाएंगी। ये नहीं कहा कि नमाज पढ़ते हो तो बेहयाई से बचो, मुनकरात सब निकल जाएंगी, सारी नाफरमानी की चीजें निकल जाएंगी और सब फोश बातें निकल जाएंगी, नमाज से हो जाएगा। ये अगर नहीं हुआ है तो नमाज नहीं हो रही, चाहे माथे पर निशान पड़ गया हो, चाहे मोहल्ले वाले कहते हो पांचों वक्त जाते ही मस्जिद के अंदर। ये टेस्ट तो दिए कुरान ने कि क्या चीज होगी पैदा। अगर कोई डोज आपको देता है कोई डॉक्टर और बताता है कि इससे क्या होगा, चाहे दुनिया का सबसे बड़ा डॉक्टर हो, अगर आपको 15 दिन 20 दिन के अंदर जो वो कह रहा है इससे फायदा क्या होगा नहीं होगा, तो आप दूसरे को ढूंढेंगे कि नुस्खा छोड़े हम। अब आपको एक नुस्खा दे दिया अल हकीम ने, इससे ये भी बता दिया होगा क्या, अगर वो नहीं हो रहा है तो छोड़िए किसी और हकीम को ढूंढिए। और अगर वही ये मानते हैं कि नहीं नुस्खा तो उसी का ठीक है, तो फिर आपके इस्तेमाल में कहीं गलती है, ये दो में से एक ही बात है पॉसिबल। तो आपको सोचना पड़ेगा गलतियां कहां हो रही इस्तेमाल में। यहां पर कहा कि जब तुम मेरे कानून पर अमल करोगे, मेरे बंदे बनकर रहोगे, मेरी बंदगी के अंदर रहोगे, तो तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाएगा, तुम हर तरह के नुकसान से बच जाओगे, एक शील्ड मिल जाएगी तुम्हें, एक प्रोटेक्शन मिल जाएगा उसका। तो ये उसके साथ में होगा अगर तुमने उसकी बंदगी की, उसके कानून पर अमल किया। वो कौन है और समझाया रुबूबियत के निजाम को, रब, वो रब कैसा है, अल्लज़ी जअला लकुम अल-अर्ज़ा फिराशा, जमीन को तुम्हारे लिए रहने की जगह फैला दिया, फर्श बना दिया, रहने के काबिल किया उसने, नहीं थी पहले उसे फर्श नहीं कह सकते थे रहने के काबिल। इस निजाम को बहुत, सिस्टम को बहुत पीछे से लाया है वो अरबों साल पहले से, उसके बाद तुम्हें लेकर आया है जब तुम्हारे लिए वो रहने के काबिल हो जाए। वह समा बिना, और एक शील्ड ऊपर बनाई, एक प्रोटेक्शन, एक छत, जिसको ये लफ्ज आया कुरान में समा, ये शुरू के अंदर में बहुत से अल्फाज, इसलिए कि ये पूरे कुरान में आते चले जाएंगे तब नहीं समझाऊंगा, ये शुरू की तफसीलात इसलिए ज्यादा कि हर लफ्ज अपने माने चाहता है। अब आसमान, ये समा लफ्ज जो है ये तीन मानों में आया कुरान में, समा के माने बुलंदी, ऊपर से, बस खाली ये ऊपर, बुलंदी से बाहर से, ऊंचाई से, कोई ऊंचाई उसे बुलंदी समा कहते हैं। समा कुरान ने सात समावात, सात आसमानों का जिक्र किया, तो ये पहला सिस्टम, ये पूरा पहला निजाम जिसकी अभी आखिरी लिमिट को हम नहीं पहुंचे, आखिरी हद में इसकी पता नहीं चली कहां है, ये पूरा पहला आसमान है समा। और फिर इसके आगे और आगे छह सिस्टम और हैं, अब जब इसकी लिमिट नहीं आई तो छह का किसी को इनकार करने का कोई मतलब ही नहीं बैठता, कोई कह साहब साइंस तो नहीं कहती इसके छह और हैं, अरे साइंस पहले इसकी लिमिट तक तो पहुंच जाए फिर बना करे इस पहले की हद को। ये पहला जहां तक गया है, ये पहला कहां तक है, कुरान ने कहा इन्ना ज़य्यना समा दुनिया बिज़ीनतिल कवाकिब, ये जितने तुम्हें रोशन सितारे सैयारे प्लैनेट्स नजर आ रहे हैं ना, ये जहां तक है यहां तक पहले आसमान की हद है, ये सब पहले आसमान के ज़य्यना, इसको हमने जीनत दे रखी है, सजा रखा है चमकते हुए इन सितारों से। तो ये जहां तक भी ये कहकशाएं हैं, गैलेक्सीज हैं,
जिसको ब्रह्मांड कहते हैं यहां पर लोग, और जिसे कुल कायनात कहते हैं, जिसे साइंटिस्ट यूनिवर्स कहते हैं, ये पहले आसमान के अंदर है, समा कहा है वो। तो जब इसकी लिमिट कहीं मिल जाए तुम्हें, उसके बाद बात करना फिर सेकंड सिस्टम की ऐसे ही हो, फिर थर्ड सिस्टम इसके आगे हो, फोर्थ और फिफ्थ और सिक्स्थ और सेवन्थ। इनकार करने की तो गुंजाइश तब होगी जब इस हिस्से को पहुंच जाओ, इसलिए कुरान कह रहे आसमान तो वहां तक है, कोई मादी चीज नहीं है, लेकिन जो नजर नहीं आती वहां पर उसने वो चीजें रखी हैं कि जिसे हम ये कह सके कि कुछ है यहां पर फिर भी। और कुरान ने इसी समा को, समावात और समा दोनों, आसमान और आसमानों, इसको इन मानों भी इस्तेमाल किया। इसी आसमान के अंदर सात आसमान और भी हैं, वो सात तो अलग हैं, इसी पहले आसमान के अंदर सात और हैं जमीन के ऊपर आसमान, उसे भी समा कहा है और समावात कहा है। वो सात प्रोटेक्टिव लेयर्स हैं, हिफाजती छतें परतें जो अल्लाह ने रखी तब इंसान को यहां पर रखा है, वरना यहां जिंदा नहीं रहता। सूरज से जितनी अल्ट्रावायलेट रेज आ रही हैं, वो बीच में एक लेयर है ओजोन लेयर, वो सब एब्जॉर्ब कर लेती है, नहीं तो कोई जिंदा नहीं रहता, सब मर जाते। उससे एनर्जी और हीट चाहिए, वो आ जाएगी, ये अल्ट्रावायलेट रेज वो रोक देता है। एक्सरेज भी आती हैं, गामा रेज भी आती हैं, बहुत नुकसान की, वो सब रोक देती हैं, बीच की ये परत रोक देती है। ये एक आसमान है, एक परत है, ये सात परतें हैं, सात लेयर्स हैं। वहां पर बाहर से लगातार बारिश चल रही है, लगातार बारिश चल रही है, तरह तरह के उन्हें साइंस की या इसकी एस्ट्रोनॉमी की लैंग्वेज कहते हैं मीटियर्स, तो मीटियोराइट्स की बारिश चल रही है। वो पत्थर हैं बड़े बड़े, बाद बहुत बड़े बड़े हैं, चट्टानों से भी बड़े, बास इतने बड़े हैं कि जैसे बहुत बड़ी बड़ी चट्टानों से भी बड़े, पूरी पूरी बिल्डिंग्स के बराबर, बास छोटे हैं। ये लगातार जमीन की तरफ गिर रहे हैं, बारिश चल रही है। ये जो परतें हैं ये रोक देती हैं, उसे जला देती हैं। मेसोस्फीयर है एक परत का नाम, एक आसमान वो है, उसमें जल जाते हैं सब खत्म, उसमें यहां जमीन तक नहीं पहुंचते, कुछ आ भी जाते हैं। वो आने भी में भी अल्लाह की हिकमत है, यहां जमीन पर कुछ चीजें भेजना है उनके जरिए। लोहा भेजा यहां पर, लोहे के लिए कहा कुरान ने अंदलनल हदीद, लोहा हमने ऊपर से भेजा है, हमने लोहे को नाजिल किया था। अब हमें साइंटिस्ट ने बताया कि लोहा यहां पर जितना यहां टेम्परेचर था, जितना दर्जा हरारत था, इतने तापमान था, इतने तापमान में तो लोहा बन ही नहीं सकता, फॉर्म लोहे का मॉलिक्यूल वजूद में ही नहीं आ सकता, लोहा बाहर से आया। फिर बताया कि ये बाहर से उस जब ये परतें नहीं थी तब ये बेपनाह जो बारिश हो रही थी वो उसमें साथ में लोहा आया यहाँ पर। और सबसे ज्यादा यहाँ पर जमीन पर मेटल्स के अंदर आयरन है और लोहा है, और सबसे ज्यादा इंसान को जरूरत उसकी थी, तो वो भेजा था यहाँ पर। फिर वो साइबान, वो छतें, वो शामियाने फिर तन दिए। अब चीजें इंसान जिंदा रह सके उनके ऊपर नहीं गिर जाए। अब भी कुछ चीजें आती हैं, वो आगे के लिए कुछ जरूरतें होंगी उनकी। इसमें जो बड़े होते हैं उन्हें एस्टेरॉयड्स कहते हैं और जो छोटे हैं मीटियोराइट्स कहते हैं। एक 2013 में एक रूस के एक गांव में गिरा, तो 7,000 बिल्डिंग जो हैं वो तबाह हो गई, और कई हजार, मरा तो कोई नहीं था, कई हजार लोग जख्मी हुए उसके अंदर जो वहां गिरा था। अब भी जो गिरते हैं जमीन तक कुछ तो राख हो जाते हैं मीटियोराइट्स ऊपर ही, यहाँ आते जाते राख हो जाते हैं, निदाम बनाए। और ये भी अजीब निदाम है, बहुत इत्तेफाक से कोई आबादी में गिरता है, समंदरों में गिरते हैं, पहाड़ों में गिरते हैं, खाली जगहों पर गिरते हैं। तकरीबन 50,000 टन जो है मेटीरियल जमीन की तरफ आ रहा है लगातार, उसमें से 90% तो जल जाता है, 90-95%, 5-10% आता है जमीन पर, वो फिर वहां जाता है कहीं समंदर में, कहीं खाली चट्टानों पर, कहीं डेजर्ट में, कहीं बेआबाद जगहों पर। इत्तेफाक से कभी कभी होता है कोई आबादी के अंदर, जैसा ही हुआ मैंने अभी बताया था। तो ये भी अल्लाह ने एक अजीब निज़ाम रखा है, कुछ चीज़ें भेजनी हुआ जाती हैं यहाँ पर। उन भेजने वाली चीज़ों में एक ये आगे वंदला मेरा समाईमान, और नाजिल किया हमने समा से ऊपर से पानी। अभी तक मतलब हम इसका यही समझते थे वो भी है, ये है कुरान का मौजदा या एजाज। एक एक टुकड़े में से पता नहीं कितनी चीजों, कितनी जगहों पर अप्लाई होता है और कितने मानों के समंदर निकलते हैं छोटे छोटे। अभी तक मतलब यही समझते थे सिर्फ इतना, वो मतलब है कि पानी ऊपर से आता है जो पीने का पानी है, इसलिए कि आगे कहा कि वो जिससे तुम फल खाते हो, जिससे खेतियां चलती हैं, वो समंदर के पानी से तो जल जाएंगी। ये तो सिर्फ ड्रिंकिंग वाटर तो सिर्फ नीचे होता है या नहरों में होता है या जमीन के अंदर होता है, जो जमीन के अंदर होता है वो ऊपर से ही आया है। जब बारिशें नहीं हो तो आपका वाटर लेवल डाउन हो जाता है, तो वो सब ऊपर से ही गया हुआ है।
और फिर उनको रिस्टोर कर दिया जाता है पहाड़ों की चोटियों के ऊपर स्टोरेज, जो ड्रिंकिंग वाटर है। फिर हल्के हल्के जितना अल्लाह ने इसको समझाया आगे के बेकदर इन अपने एस्टिमेट से हम उसे उतारते रहते हैं, वहां से उतरता रहता है वो नदियों में आता है और उससे खेतियां चलती हैं। एक तो यह है पानी का नुजूल ऊपर से, एक बिल्कुल अभी 3 दिन पहले की बात है, लेटेस्ट अब जो आई है 3 रोज पहले लेटेस्ट डिस्कवरी के ये बर्निंग मटेरियल, मैं इसे बनाकर लाया था आपके दिखाने के लिए, जिसे आप शहाबे साकिब कहते हैं ना, या उसमें कहते हैं टूटने वाला तारा, ये है मेटियोरेट्स, ये ऊपर शूटिंग स्टार्स, ये ऊपर खत्म हो जाते हैं, जल के राख हो जाते हैं। कोई कोई ऐसा होता है कि जो जमीन तक आता है, जलता रहता है राख होता रहता है, लेकिन कुछ हिस्सा उसका जमीन पर गिर जाता है, कोई मेटियोरेट्स का, किसी का एस्टेराइड्स का भी कुछ आ जाता है। ये है मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, डिपार्टमेंट ऑफ अर्थ एंड एटमॉस्फेयर एंड प्लैनेटरी साइंसेस के अंदर ये रिसर्च स्कॉलर है। ये है साइंटिस्ट की बात कि रिसर्च स्कॉलर है, पीएचडी कर रहा है, ये अभी बड़ा साइंटिस्ट, क्या अभी छोटा साइंटिस्ट भी नहीं बनाए। लेकिन कोई स्टूडेंट भी अगर सबूतों के साथ कुछ रख दे तो दुनिया मान लेती है, सबूत चाहिए उन्हें। ये नहीं होता था आपकी क्या औकात है, आप ये कह रहे हैं, पहले इतने बड़े बड़े लोग तो ये कह गए थे। ये इर्तिका या विकास का रास्ता होता है, इन्होंने ये दिया और ये दुनिया के सारे बड़े साइंटिफिक जर्नल्स में ये छपा है, उन्होंने बहुत इज्जत दी है, बहुत वैल्यू दी है इसके, इसलिए कि सबूतों के साथ रखा है उसने सारी बातें। ये जमीन की ये इस सोलर सिस्टम की एज या उम्र तो है 6 अरब साल, और इस 6 अरब साल के अंदर पहले जो 20 लाख साल थे उसी में पानी जमीन पर भेज दिया गया था। यहां टेम्परेचर इतना था कि यहां पर हाइड्रोजन ऑक्सीजन से मिलकर पानी बनता है, हाइड्रोजन एटम भी स्टेबल नहीं था, उससे कुछ बन ही नहीं सकता था उस वक्त, इतना टेम्परेचर था। यहां पानी उस वक्त जमीन पर भेज दिया गया था, वो आया पानी इन चट्टानों के अंदर, ये जो जमीन पर गिर रही थी उनमें पानी था, और जमीन के समंदरों का बड़ा हिस्सा उस वक्त आ चुका जमीन के ऊपर पानी, जब टेम्परेचर इतना था, दर्जा इतना था कि पानी यहां बन ही नहीं सकता था। पानी बनता तो सब खत्म हो जाता, उड़ जाता, लेकिन बन ही नहीं सकता था। उस वक्त जमीन पर पानी आ चुका, अल्लाह ने भेज दिया। क्या लफ्ज इस्तेमाल किया, अंजला, हमने नाजिल किया है। जैसे लोहे को कहा तो हमने नाजिल किया थे, पानी को कहा हमने नाजिल किया ऊपर से। अब एक यहां पे वाटर साइकिल बन गया, वो ऊपर से आता है, इसे कहते हैं हम नाजिल कर रहे हैं। लेकिन असल नुजूल तो और उससे पहले का है, जो कहीं बाहर से भेजा है, दूसरी कहकशाओं से भेजा है, दूसरी जगहों से पानी यहां पर भेजा गया है जमीन पर, इसलिए कि पानी के बगैर लाइफ नहीं होती, इंसान नहीं होता। तो एक और ब्रॉडर, एक नए मीनिंग निकल कर आए, अब वंदला मिन समायमान, और हमने नाजिल किया, अवतरित किया, उतारा पानी ऊपर से, ये पानी उतारा गया था उस वक्त ऊपर से। तो एक नए मीनिंग अब निकल कर और आए कुरान के इतने से अल्फाज के, इसके लिए नहीं कहा हमने यहां पर पानी बना दिया, हमने उतारा है पानी ऊपर से, तो उतरता है। लेकिन एक उतरने के एक और मीनिंग, जैसे जैसे निकल वक्त गुजरता जाएगा, कुरान ने कहा था हम अपनी आयात कायनात में दिखाते चले जाएंगे, यहां तक उनसे यह साबित होगा कि इस कलाम की आयात हक है। 41वीं सूरत है सूरह हामीम सजदा, उसकी आयत नंबर 53 में, सनूरी ही आयात ना, हम दिखाते चले जाएंगे अपनी आयात, फिल आफाक इन द यूनिवर्स, कायनात में दिखाते चले जाएंगे, वफी अनफुसिहिम, लोगों की अपने जातों के अंदर, अपनी जानों के अंदर, तुम्हारी अपने अंदर दिखाते चले जाएंगे हम अपनी आयात, हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक, यहां तक ये साबित होकर रहेगा कि इस कलाम की आयात हक है। तो इस कलाम की आयात को कायनात की आयात प्रूव करती चली जाएंगी, साबित करती चली जाएंगी जैसे जैसे वक्त आगे गुजरेगा। तो अब ये लेटेस्ट आयत, ये 3 दिन पहले की जो एक साबित हुई, कि वो अल्फाज इस्तेमाल किए कि जो मालूम नहीं इसके क्या क्या, किन किन अल्फाज के क्या क्या माने आगे निकलते चले जाएंगे। भाई इतना कहा था हमने ऊपर से उतारा है पानी को, अब ऊपर से उतारने का एक और नया मफहूम आया कि पानी तो इस जमीन के बाहर से भेजा गया उस वक्त जब पानी यहां बन ही नहीं सकता था, वो समंदरों में जितना पानी है उसका बड़ा हिस्सा उसी वक्त भेज दिया गया जमीन पर, इंसान को जरूरत पड़ेगी। वंदला मिन समायमान फाखरजा भी मिन समारात रिस्कल लकुम, ये रुबूबियत है, रब इसलिए भेजा था कि तुम्हारी रोजी का सामान हो जाए, लेकिन तुम सबका रिस्कल लकुम, तुम सबकी रोजी का सामान हो जाए। अब बाकी तो जितने हैं यहां पर जीव जिन्हें रोजी चाहिए होती है, लिविंग थिंग्स, उनको तो कुछ कानून दे दिए, उन कानून से उनको उतना मिल जाता है, सुबह को बर्ड्स जाती हैं कोई भूखे नहीं आती, शाम को पेट भरी आ जाती हैं, सबको उनकी रोजी मिल जाती है, उन्हें स्टोर भी नहीं करना पड़ता।
इंसान को कुछ लॉज और कुछ रूल्स भेज दिए। और एक बात बताई, कुरान ने कहा वमा मिन दाबतिन फिल अर्ज़ इल्ला अलल्लाह रिज़्क़ुहा, जमीन पर एक भी जानदार अल्लाह ने ऐसा पैदा नहीं किया जिसकी रोजी भी साथ में नहीं पैदा कर दी, एक भी नहीं। कोई मामूली से नाली के बजाते हुए जो कीड़े हैं वहां से लेकर तुम तक कोई जानदार ऐसा पैदा ही नहीं किया उसने जिसकी रोटी जमीन पर रखी नहीं है। और फिर भी ऐसा होता है कि जमीन पर हर साल लाखों बच्चे भूख से सिसक सिसक कर मर जाते हैं। फिर भी ऐसा होता है कि जमीन पर आधे लोग जो हैं वो गरीब हैं, बहुत कम से कम आधे लोग जो हैं वो 3 बिलियन, जिसे ये लोग कहते हैं गरीबी रेखा जो उन्होंने रखी है इंटरनेशनल के, उससे नीचे जो हैं वो 3 बिलियन 3 अरब से ज़्यादा लोग हैं ज़मीन के ऊपर। ज़मीन के ऊपर 14 करोड़ लोग ऐसे जो बहुत गरीब हैं, एक्सट्रीम पॉवर्टी लाइन पर गुजार रहे हैं, बेपनाह गरीब हैं, और लाखों बच्चे जो हैं वो सिसक सिसक कर मर जाते हैं भूख से। और अल्लाह ने कहा हमने सबकी रोज़ी भेजी थी, ये रोज़ी कौन खा जाता है, रिज़्क़ल लकुम, तुम सबके लिए भेजी थी, ये खा कौन जाता है, वो भूखे क्यों रह जाते हैं। कुछ और लोग खा जाते हैं, उनका पेट भरा होता है फिर भी समेट लेते हैं, भरे हुए पेट के बाद समेट लेते हैं। कहा हमने तो पानी जो नाजिल किया था, जो ऊपर से उतारा था, वो इसलिए कि यहां रोजी का सामान हो जाए तुम सबके लिए। अब उन सब के अंदर जितनी देर से मैं ये बात कह रहा हूं, इतने टाइम में, ये खाली रोजी वाली बात, इतनी देर में 100 बच्चे मर चुके हैं सिसक के, भूख से, सिर्फ भूख से मरे इतने से वक्त के अंदर। फला तजालू लिल्लाहि अंदादा वअंतुम तालमून, मैंने ये भी जो बात की उससे ताल्लुक है अगली बात से। तो तुम, अब वैसे तो तर्जुमों में लिखा होता है किसी को उसका शरीक मत बनाना, ये अंदादन जो है, अंदाद ये निध है इसका सिंगुलर वाहिद, निध के माने राइवल, खाली शरीक नहीं। ये नहीं कहा फला तजालू लिल्लाहि शुरका, फला तजालू लिल्लाहि अंदादन, उसके राइवल्स मत बनाना। निध कहते हैं उसे कि जो उतनी पावर किसी और की दे दी जाए, जो मद्दे मुकाबिल राइवल, जो खींच रहा है अपनी तरफ, और अल्लाह तो खींच रहा है अपनी तरफ कि तुम्हें ले जाए कामयाबियों की तरफ, फलाह की तरफ, तुम उसके कानून पर अमल करो। बताया रब है, परवरिश देने वाला है, अब कुछ और है जो अपनी तरफ खींच रहे हैं। अब वो राइवल तो मत तो तब बनेंगे जब उसका खींचना भी ऐसा होगा कि तुम खींच जाओ उधर, तो तुम उधर चले जाते हो, ऐसा मत करना। वांदुम तालमुन, तुम जानते हो कि किस किधर कौन तुम्हें भलाई की तरफ खींच रहा है, और जब उससे खींचकर वो दूसरे ले जाएंगे तो फिर नुकसान होगा, फिर ये बच्चे मरेंगे, फिर दुनिया के लोग गरीब रहेंगे। तो ये इसलिए हो रहा है कि तो उसके कानून से टकराते हुए कानून तुमने मानने शुरू कर दिए शिरके। कानून बनाओ उसके कानून के अंडर में होने चाहिए, उसके तहत होने चाहिए, उससे टकराने वाले क्लैश करने वाले नहीं होने चाहिए। लोगों ने बनाए, वो ऐसे कानून बनाने वाले ही ऐसे कानून बनाते हैं कि जिनके पास ज्यादा पैसा है उनके बैंक बैलेंसेस कुछ और बढ़ जाएं, वो बनाते ही ऐसे हैं। उनके जब बढ़ेंगे कहीं और से तो फिर वो कहीं से कम भी होगा। वो इसलिए ऐसे बनाते हैं कि उनको भी उनका पैसा चाहिए होता है पावर में आने के लिए, इसलिए वो ये कानून बनाते हैं। ये तो फिर ये निजाम जो यहां बनेगा ये स्टेबिलिटी का नहीं होगा, यह सुकून का नहीं होगा। तुम अंदादन, जब तुम जो उसके राइवल्स हैं जब उनके तरफ तुम खींचोगे तो तुम ये मत करना। बंदगी ये है कि उसके कानून पर अमल, उसके कानून से टकराता, उसके तहत, उसके अंडर में तो बना सकते हो, उसके उससे राइवल टकराते हो की तरफ मत खींचना। ये वान तुम तालमून, ये जानते हो, तुम जानते बूझते फिर ये मत करना कि किसने इस सारी कायनात में लॉ किसका है, तुम्हें यहां तक लेकर कौन आए तुम जानते हो, तो फिर बंदे उसी के बनना और उससे टकराते, ये है बंदगी। और इससे फिर रिस्क का सामान सबका रहेगा और सबके लिए रहेगा जितने जमीन पर है। वइन कुंतुम फी रैब मिम्मा नज़लना अला अब्दिना, और अगर तुम्हें किसी तरह का इसमें कभी शक हो, तुम में से किसी को, ये सिर्फ ईमान लाने वाले से नहीं कहा जा रहा, खिताब किससे, या यो नास, दुनिया के इंसानों जो चला है, उन डेफिनेशंस के बाद अब तो कुरान का मजमून स्टार्ट हुआ है। वह इनकुन तुम फिर रैब मिम्मा नज़लना अला अब्दिना, आयत नंबर 21 से असल मजमून स्टार्ट हुआ है एड्रेस। अगर तुम्हें शक हो जो हमने नाजिल फरमाया अपने बंदे पर, उसमें किसी तरह का शक कि ये हमारी तरफ से है कि नहीं है, तो फिर ये चैलेंज है
फातू बिसूरत में मिसली, एक सूरत ले आओ इसके मिसल। वदरु शुहदा कुम मिन दुनिल्लाह, जितने चाहो जितने, ये दो जगह और कहा, ये एक सूरह बनी इसराइल के अंदर कहा, कहा कि जितने चाहो ले आओ। एक जगह फरमाया कि इस जैसा कुरान नहीं ला सकते, तुम इंसानों और जिनों सबको ले लो। फिर एक जगह फरमाया 10 सूरतें नहीं ला सकते ऐसी। अब यह कहा एक सूरत नहीं ला सकते, इनको कंबाइन अगर आप करें सबको, कुरान शरीफ की किसी एक अगर सब्जेक्ट पे आपको गौर करना हो तो उससे रिलेटेड जितनी चीज़ें उन सबको लेना होगा आपको, नहीं तो बाद जगह कुछ गलती हो जाएगी। एक सूरत है मसलन छोटी सी सूरत हो, इन्ना आते ना कल कौसर फसल ले रबी का वनर नशाने का हुआ लबतर, 3 आयते हैं। तो अब कोई 3 ऐसी मिलती जुलती लिख दे और कहे हम ले आए। इसलिए कहा कि ये जो छोटी छोटी, ये इतनी छोटी सूरतें हैं ना, इन जैसी 10 हो कम से कम। एक सूरत लाओ 30 आयतों की तो हो, उसके बाद फिर ये होगा कि तुम इसके मिसल कोई चीज ले आए, इस जैसी ले आए। तो सूरत का मतलब ये बहुत छोटी छोटी वाली जो आयात है, इन जैसी 10 सूरतें हों, ऐसी एक सूरत कम से कम का लेके आओ इसके मिसल। ये चैलेंज अरब के अंदर तो बड़े बड़े शायर थे, जबरदस्त बड़े बड़े साहिब कलाम लोग भी थे, इधर कुरैश के रसूलुल्लाह सल्लम के साथियों में नहीं थे, कुरैश में नहीं थे, बड़े बड़े साहिब कलाम थे, वो बाकी दुनिया को अजम कहते थे, गूंगे अरब अपने मुकाबले में। ये इन तो इसमें लिटरेचर में बेपनाह उनका वो उनकी महारत थी, एक्सपर्टीज थी, और स्पेशली शायरी में। उनकी रसूलुल्लाह सल्लम की जिंदगी में ये चैलेंज था, कोई खड़ा नहीं हुआ, कोई एक तो खड़ा होता जो कहते थे कैसे रोके इसे। फिर उन्होंने मजाक उड़ाना शुरू किया, फिर उन्होंने जुल्म करने शुरू किए, इस सब की तो जरूरत ही नहीं थी। फिर बात को जंगे शुरू कर दी जब चले गए यहां से, न जुल्म करने थे न जंगे करनी थी, न खुशामद करनी थी, न चचा अबू तालिब के पास जाना था कि जरा समझाइए ना भतीजे को, इस जैसा कलाम ले आते। बात तो सब वही खत्म हो गई थी, ले आए तो डिफीट कर दिया, हरा दिया। ये निकाह इससे अच्छा लाओ, इस जैसे ही तो ले आओ। सुपीरियर की बात तो अलग है, कोई खड़ा नहीं हुआ, उन्होंने जंगे की लेकिन इस जैसा कलाम नहीं लाए, ला नहीं सकते। तो उसके बाद से आज तक 6-7 लोगों ने की हैं कोशिशें डिफरेंट सेंचुरीज में। एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मुसैलिमा एक शख्स था, उसने नबूवत का दावा किया था, उसने भी लिखा था एक कलाम। वो एक उसमें कहा है वो अलफील वलफील व मादरा का मलफील, अलफील माने हाथी, मलफील तुम हाथी क्या होता है, व मादरा का मलफील तुम समझे भी हाथी क्या है, वो अलकारिया मलकारिया व मादरा का मलकारिया का, हम ये लिखे। अब उसके बाद जो क्रिटिक्स हैं, जो बात को इसके जानने वाले हैं, जबान के जानने वाले, मुसलमान नहीं सब ओरिएंटलिस्ट गैर मुस्लिम, मुस्लिम उन्होंने कहा कबाड़ है सब उसके मुकाबले में, ये कुरान जो जो कुछ भी है ये सब चीज़ें फेंक देने की। तो फिर उसके बाद जो जिन लोगों ने कोशिशें की आज तक, उन सब ने उन वो 5-6-7 1500 साल में 5-6-7 लोगों ने चैलेंज एक्सेप्ट किया या एक्सेप्ट करने की कोशिश की, और फिर उठाकर बाद ने बीच में फेंक दिया कि हमारे बस का नहीं है, बहुत बहुत दिन कोशिश करने के बाद। और फिर जिन्होंने कुछ लिखा उसको गैर मुस्लिम जो अरब के अच्छे एक्सपर्ट थे, उन्होंने कहा कि ये कोई चीज़ नहीं है, ये कोई मुकाबला ही नहीं किया जा सकता इसके कुरान से, इसका कोई लेकर नहीं आया आज तक इन 6-7 के अलावा। 1500 साल के अंदर लाते ना, अब कोई लिखे कहे साहब हमें लाने की क्या ज़रूरत है, तो शेक्सपियर का कलाम इससे अच्छा है, पहले से ऑलरेडी है, बहुत बड़ा शायर गुजरा है। अदब के लिहाज से इसे तो जाने दीजिए, मैं न तो मेरी मदर टंग इंग्लिश है कि मैं अंग्रेजी आती है मुझे, लेकिन जो मदर टंग के अंदर जो अप्रिशिएट लोग कर सकते वो मैं नहीं कर सकता, उसकी बारीकियाँ वो लोग समझते होंगे जो अरबी जानते हैं, वो उसकी डेलिकेसी जानते हैं, ये मुकाबला तो मेरे बस की बात नहीं है। लेकिन खाली अदब की बात थोड़ी थी, फिर ये चैलेंज तो सारी दुनिया के लिए है ना, जो अरबी नहीं जानते। अब वही जैसे इंग्लिश की बात कह दी एक ने कि साहब शेक्सपियर का, यानी कह दी नहीं, अगर कोई कह दे कि ये शेक्सपियर का कलाम उससे अच्छा है, दूसरी लैंग्वेज के अंदर है, अरबी जबान के अंदर तो किसी ने आज तक कोशिश की नहीं या चैलेंज भी नहीं किया। लेकिन बात यह कि कुरान तो तमाम दुनिया के लिए और चैलेंज भी सारी दुनिया के लिए, थोड़ी कहा जा रहा है अरबी में लिख के दिखाना, उनके लिए चैलेंज ही क्या होगा, वो अरबी की उसकी ब्यूटी को वो समझ ही नहीं सकते उसकी ब्यूटी को जब तक उनकी
वो अरबी सीखने के बाद भी नहीं समझ सकते, मैं अरबी सीखने के बाद भी नहीं समझ सकता, और बड़े बड़े एक्सपर्ट अरबी सीखने के बाद नहीं समझ सकते, जो जिनकी मदर टंग है, जो उसकी नजाकतों बारीकियों को हुस्न को जानते हैं कलाम की। अब यहां मुकाबला होगा कैसे? जो और चैलेंज सारी दुनिया के लिए, सारी दुनिया की जबान तो अरबी नहीं होनी थी, तो फिर आज के दौर में ये चैलेंज का मतलब क्या है? ये कलाम अभी जैसे मैंने अभी तो जिक्र किया है कि 3 दिन पहले वांदला मीना समाय मान का एक और मतलब आ गया उससे बड़ा, कि इस जमीन पर पानी एक्स्ट्रा टेरिस्ट्रियल है, जमीन के बाहर से भेजा गया था, समंदर के समंदर भेज दिए गए, पहले यहीं उतार दिए गए, नाजिल किया गया यहां पर, तो बना बात को हाइड्रोजन एटम उस वक्त स्टेबल नहीं था, बन नहीं सकता था, पानी होता तो वेपोरेट हो जाता, खत्म हो जाता, लेकिन बन भी नहीं सकता था, इतना टेम्परेचर दर्जा हरा था, उस वक्त पानी उतार दिया गया। तो ये आज मालूम हुआ ना, भी 3 दिन पहले, 1400 साल पहले के अल्फाज ऐसे थे कि वो अल्फाज जो हैं वो इसको 100% अप्रूव करते चले जा रहे हैं। ये चीजें जो है उसके अंदर के, इसी के अंदर इकोनॉमी भी है, इसी माशियात भी है, इसी के अंदर सोशल साइंसेस के अंदर भी है, इसी के अंदर वो साइंटिफिक फैक्ट्स हैं जो कभी झुटलाए नहीं जा सके और वो प्रूव लगातार होते चले जा रहे हैं। इसके अंदर लॉ भी है, ऐसे कानून है कि जो दुनिया हल्के हल्के करके उन्हीं कानून को लेती चली जा रही है, वो चाहे इसको नहीं पढ़कर ले रहे हो लेकिन ट्रायल एंड एरर से उन्हीं कानून के ऊपर आती चली जा रही है कि नहीं ठीक, तो ये अल्टीमेटली मॉडिफाई करते चले जाएंगे, आएंगे इसी कानून के ऊपर जिसने बनाया, इसलिए कि सही इंसानों के फायदे का वही बैठेगा, बाकी कोई ऐसे बैठेंगे नहीं जो फाइनली साबित हो जाए। तो दुनिया तो आती चली जा रही है लगातार इस्लामी कानून के ऊपर, ये आती चली जाएगी। तो ऐसे कानून दिए, ऐसे सोशियोलॉजी दी, ऐसे साइकोलॉजी दी, नफ्सियात के हैरत अंगेज उसूल दिए, इन अल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। अब तर्जुमा तो हमारे पास कुल इतना हो जाता है इसका कि अल्लाह किसी कौम की हालत उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक वो खुद अपनी कौम अपनी हालत नहीं बदलें, वो अपनी हालत बदलेंगे तो फिर अल्लाह हालत बदलेगा। ठीक है, ये तर्जुमा भी होता है, मतलब ये नहीं कि मैं ये नहीं कह रहा ये गलत है, लेकिन क्या कुरान के अंदर तो एक परत, उसके नीचे दूसरी लेयर, उसके नीचे तीसरी लेयर, गहराइयों में उतरते चले जाइए। ये वर्ड जो आया है साइकोलॉजी, नफ्सियात जो आया है, ये नफ्सियात तो आया है, लफ्ज़ नफ्स है जो अरबी का था, हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, जब तक तुम अपनी नफ्सियात में, अपनी साइकी में, अपने सोचने के अंदाज को जब तक कोई कौम नहीं बदलती उस वक्त तक आउटर वर्ल्ड में चेंज नहीं आता, तगय्युर नहीं होता, कोई चेंज जब तक बाहर की दुनिया में नहीं आता, जब तक सोचने के अंदाज में तब्दीली नहीं होती, जब तक साइकी और नफ्सियात नहीं बदलती जब तक किसी की, उस वक्त तक बाहर चेंज नहीं आता किसी कौम के अंदर, पहले सोचने का अंदाज बदलना होगा, और ये बदलेगा तो फिर चेंज आएगा। तो अब कुरान ने तो नफ्सियात के उसूल दिए, साइकोलॉजी के, कुरान इन सब चीजों के साथ में ये मकसद ही नहीं था, कायनात को और यूनिवर्स को और एस्ट्रोलॉजी को और एस्ट्रोनॉमी को डिस्क्राइब किया, ये जो सही साबित होती चली जा रही है, फिर भी ये मकसद ही नहीं था इनका, तो इस्तेमाल था, मकसद था हिदायत, एक हिदायत पर एक कलाम इंसानों को देना था, वो हिदायत अनपैरेलल्ड है, उसके साथ फिर वो अंदाजे बयान है, वो ब्यूटी है उसकी, जो वो खाली अरब जान सकते हैं या कम अज कम अरबों में आज तक नहीं निकला उस जमान में कहने वाला। शेक्सपियर की जबान को अंदर हम कोई कंपैरिजन ना कर सकते हैं, ना करेंगे, दो अलग अलग लैंग्वेजेज ने, लेकिन वहां खाली एक ब्यूटी कलाम की तो है बस, उसके आगे क्या है? यहां ये सारी चीजें, और फिर उसके बाद उसके और ऊपर, ये उससे और ऊपर है बात, ये तो जैसे जैसे वक्त निकलता चला जाएगा उसके इसके मौजूदे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कयामत तक खुलते चले जाएंगे। अब इसमें सिक्योरिटी सिस्टम मिले, दो न्यूमेरिकल बेस्ड हैं, वो उसकी डिटेल में यहां नहीं रखूंगा इस वक्त, रखी है पहले और आइंदा कभी वक्त हुआ तो देखा जाएगा। पहले एक निकला फिर दूसरा निकला कि वो न्यूमेरिकल कोड ऐसे हैं कि उनसे कुरान का ये पूरा टेस्ट हो जाएगा कि एक वर्ड भी इसके अंदर बदला नहीं आज तक, एक वर्ड भी नहीं बदला, एक हर्फ भी नहीं बदला, वर्ड नहीं, वो न्यूमेरिकल दो दो एक साथ है कि पूरा एक लफ्ज भी एक्स्ट्रा नहीं हो सकता, एक लफ्ज भी कम नहीं किया जा सकता, वरना वो कोड न्यूमेरिकल कोड जो है वो, और फिर उन न्यूमेरिकल कोड का इशारा खुद कुरान ने दे दिया था पहले से कि ये होंगे, पहले हम नहीं समझे थे, जब निकल आए तब समझे, ये सब चीजें नहीं मुमकिन थी। तो ये कहा कि इस जैसा कलाम नहीं ला सकते, इसके मिसल नहीं ला सकते। लेकिन 5-7 मिनट और दरअसल इसे देख लीजिए, ये तो दुनिया वालों के लिए चैलेंज है। अब हमारे अंदर से लोग खड़े होते हैं, कहते हैं है इसके मिसल, ये तो हमारे लोगों में से कहते हैं आके, कहते हैं इसके मिसल है, मिसल तो ना कहते फिर हम मान लेते। ये एक हदीस बताते हैं,
یہ حدیث کا ابھی شروع کا لفظ ہے، آگے پوری چلے گی. کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بتایا گیا کہ یہ روایت کہ خبردار، اللہ انی اوتیت الکتاب و مثلہ معہ، مجھے تو قرآن بھی دیا گیا، کتاب دی گئی اور اسی کے مثل دیا گیا، اس کے ساتھ ایک اور دے دیا گیا. وہ جیسے آپ حدیثیں کہتے ہیں یا روایات ہم لوگ کہتے ہیں، جسے ہم کہتے ہیں، اس کو اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے، ایک یہ گڑ کر لائی گئی. جب قرآن یہ کہہ رہا ہے تم اس کے مثل نہیں لا سکتے، دنیا کو بلا لو، کس کو کہہ رہا ہے؟ اس کو کہہ رہا ہے نا، اس کے مثل نہیں لا سکتے، اس کے علاوہ کسی چیز کو تو نہیں کہہ رہا. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ کہلوایا جا رہا ہے کہ مجھے یہ قرآن تو دیا گیا، لیکن اس کے مثل بھی دیا گیا ہے اس کے ساتھ. مثل اگر نہیں کہا ہوتا تو ہم مانتے کہ بات سچی ہے، مثل کیسے آ جائے گا جب قرآن نے کہا ہے؟ تو بات اتنی تھوڑی ہے، ذرا صحیح سے اور آگے بھی سنیں. اس کے مثل بھی عربی نہیں پڑھ رہا، آپ میں ٹرانسلیشن دیکھ لیے، سن لو خوب غور سے. ایسا ہوگا آگے جا کے کہ ایک پیٹ بھرا آدمی اپنے مسندوں پہ ٹیکے لگائے ہوئے یہ کہے گا تمہارے لیے قرآن کافی ہے، علیکم بحاد القرآن، تمہارے اوپر پابندی بس قرآن کی لازم ہے. فواں وجد تم فی من حلال فحلو، حلال بس اسے جاننا جو اس قرآن نے حلال کیا ہے. وما وجد تم فی من حرام فارمو، اور جسے اس قرآن نے حرام کیا اسے حرام جانتے رہنا. کوئی بری بات ہے اس کے اندر؟ کہا یہ تو بڑا خطرناک ہو جائے گا، آگے جا کے کوئی یہ کہے گا قرآن پر پورا ماننا، قرآن میں جو حلال ہے اسے ہی حلال سمجھنا، قرآن میں جو حرام ہے اسے حرام سمجھنا. خبردار، سن لو، ایسے لوگ نکلیں گے بات کو. کیا باتیں کہی جا رہی ہیں؟ تو دین سے ہٹانے کی باتیں کہی جا رہی ہیں. قرآن نے کیا کہا تھا؟ چند باتیں میں کہہ دوں، بہت ہیں جو قرآن نے وارننگ دی تھی. ولا تقولوا لما تصف السنتکم الکاذبہ ھذا حلال وھذا حرام لتفتروا علی اللہ الکذب. دیکھو تمہاری زبانیں ایسا نہیں کرنے لگے کہ تم اپنی زبان سے یہ گڑنے لگو جھوٹ بالکل کہ یہ حلال ہو یہ حرام. یہ تمہارا حق نہیں ہے، یہ تو پھر اللہ کے اوپر جھوٹ گڑنا ہو جائے گا اگر تم نے حلال حرام شروع کر دیا تو. یہ آیت کس پر سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی؟ وہ بھی شامل ہے اس میں. حلال حرام ڈکلیئر کرنا نبی کو بھی حق نہیں ہے، یہ بھی میں نہیں کہہ رہا، یہ بھی قرآن نے کہا ہے. دیکھیے آگے آئے گا، وقت فصل لکم ما حرم علیکم، اب سب بتایا جا چکا تمہیں، اللہ نے پوری تفصیل کر دی جو تمہارے اوپر حرام کیا تھا، بس یہ اللہ نے کہہ دیا، یہ قرآن کہہ رہا ہے، نبی اسے کہہ رہا ہے، نبی سے اللہ نے کہا. سورہ تحریم کی آیت، پہلی آیت، یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک، دیکھو جو اللہ نے حلال کر دیا تمہیں حق نہیں ہے کہ تم اسے کہیں حرام کر دینا. نبی سے کہا کہ اے نبی، جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کر دیا ہے اسے تم حرام مت کرنا، تمہیں رائٹ نہیں ہے. تو یہ واضح کر دیا کہ نبی کو حلال حرام کا رائٹ نہیں ہے، کہ ہم نے جب حلال کر دیا ہے تم حرام نہیں کر سکتے، تمہیں پسند نہیں ہے تم، بات دوسری ہے تم، لیکن حرام نہیں قرار دے سکتے تم جسے اللہ نے حلال کیا ہے. تو نبی کا رائٹ کلیئر کر دیا نہیں ہے. قرآن نے کہا، بڑے سخت الفاظ ہیں، قل لا اجد، ان سے کہہ دو، اعلان کر دو، نبی سے کہا ہے، اب ہم سے کہہ دیں، آپ سب سے کہہ دیں، لا اجد فیما اوحی الی محرما علی طاعم یطعمہ الا یکون میتۃ او دما مسفوعا او لحم خنزیر فانہ رجس او فسقا. لوگوں سے کہہ دو کہ ان سے کہہ دو لوگوں سے کہ مجھے تو جو وحی میری طرف کی گئی ہے اس کے اندر میں کوئی چیز کھانے کی چیزوں میں حرام ان چیزوں کے علاوہ نہیں پاتا. مدنی صورت ہے یہ، آخر کے دور میں نازل ہونے والی، آخر کے میں جو چیزیں اپنی وحی میں جو اللہ نے میری طرف وحی کی گئی ہے اس میں کھانے پینے کی چیزوں میں مجھے کچھ بھی حرام ان چیزوں کے سوا نہیں مل رہا، کہ مردار ہو یا بیتوا خون ہو یا خنزیر کا گوشت ہو، یہ تو ہے ناپاک. او فسق او اہل لغیر اللہ بھی، یا اللہ کے سوا کسی اور کے نام پر ذبح کر لیا گیا ہو، ان کے سوا مجھے تو کچھ بھی جو وحی اللہ نے میری طرف کی کچھ بھی حرام نہیں ملتا، تم یہ لوگوں کو بتا دو. مدینے میں نازل ہوا ہے، شروع کے دور کی باتیں نہیں ہیں، آخر میں. فمن استرا غیر باغ والا عادن فإن ربک غفور رحیم، ہاں کوئی انتہائی اضطرار میں بے چینی کی حالت میں ایسا پڑ جائے کہ اس کے لیے ناممکن ہو جائے، تو اس وقت حرام حلال نہیں بنے گا کہ اس وقت حلال ہے، اس وقت اسے گناہ نہیں ہوگا، اس کا حرام تو رہے گا اضطرار کی حالت میں، سخت بے چینی کی حالت میں. تو پھر کتا بلی کیا ہے یہاں پہ؟ اس میں تو آئے نہیں. قرآن نے کہا کہ کلو من طیبات ما رزقناکم، کہا کہ حلالاً طیبہ، کئی جگہ کہا حلال بھی ہو طیب بھی ہو، تمہیں جو روزی ہم نے دی اس میں سے پاکیزہ چیزیں کھانا.
नबी ने वो चीजें बताई जो पाकीजा नहीं थी। हराम नहीं कर सकते वो और चीजों को। जब कुरान ने इतने साफ लफ्जों में कह दिया कि इसके अलावा ये भी कह दो कि मेरी वही में कुछ जो मेरी तब वही भेजी गई और कुछ हराम मुझे नहीं मिल रहा, तो फिर बाकी चीजों को नबी हराम नहीं कर सकते। नबी कहे ये गैर पाकीजा है, ये गैर तय्यब है, इसलिए कि उसकी तफसील नबी ने बताई। कुरान ने नहीं डिटेल रखी, बहुत सी डिटेल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के किसी हलाल को हराम नहीं किया, या जिसे अल्लाह ने हराम नहीं ठहराया था उसे हराम नहीं किया, इजाजत नहीं। लेकिन कुरान ने कहा वो पाकीजा भी हो तुम्हें नुकसान पहुंचाने वाली ना हो। हमने तो हराम नहीं की, एक्सट्रीम केसेस के अंदर कहीं इस्तेमाल कर लेंगे लोग, लेकिन इन जनरल वो नुकसान पहुंचाने वाली उससे भी रुकना। नबी सल्लम ने उसकी तफसीलात बता दी कि वो क्या क्या है। वो जिनके नेचर के अंदर तशद्दुद हो, वायलेंस हो, हिंसा हो, जिनके ये कीले दांत नोकीले होते, वो बहुत सी चीज मुख्तलिफ तरीके से नबी सल्लम ने बताई। ये गैर पाकिदा का मतलब वो तुम्हें नुकसान पहुंचाएंगी, तुम्हारे लिए होलसम फायदे की नहीं है। किसी न किसी जगह तो उससे रसूल ने रोका, वो गैर तय्यब से रोका, उनसे रोका जो पवित्र नहीं थी, पाकीजा नहीं थी, हराम नहीं थी वो भी। हमारे यहां तो फिर मैंने तो सिर्फ इस पर लेके चला, अब फिर वो हदीस में लेके चल रहा हूं। ये तो बीच में हदीस के टुकड़े पे मैंने कहा, लोग कहने लगेंगे कि देखो सिर्फ कुरान के हलाल हराम को मानना और कुछ मत मानना, ये रसूल सासम से कहलवाया जा रहा है। अरे भाई उसी को तो मानेंगे, रसूल सासम से भी यही कहा है। अब हदीस का अगला टुकड़ा जरा इसे भी सुन लीजिए, तो खुद आप कॉमन सेंस से मान लेंगे कि ये क्या है। इस पर मैं कोई कॉमेंट और तबसरा भी नहीं करूंगा। ये हदीस का लास्ट पार्ट है, वो जो हदीस कहलाती है, वमन नज़ल बिकौमिन फअलैहिम अन यक़रूह। कहीं अगर तुम किसी जगह जाओ, किसी बस्ती में, और किसी कौम के मेहमान अगर हो, तो उसकी जिम्मेदारी है कि तुम्हारी मेहमान नवाजी करे वो। फइल्लम यक़रूह, अगर नहीं करे मेहमान नवाजी तुम्हारी, फअलैहि अन युक़बहुम बिमिस्ली क़िराहु, तो जितनी वसूल कर लेना उनसे जितने मेहमान नवाजी का हक था, अगर वो नहीं करें तो फिर तुम्हें ये हक है, ये राइट है कि तुम उनसे उतना वसूल कर लेना जितना तो उनको मेहमान नवाजी करनी चाहिए थी। क्या तालीम है भाई, करनी चाहिए उन्हें मेहमान नवाजी, अच्छी बात है, जरूरी है। अच्छा नहीं कर रहे, कुछ है बदअखलाक है तो वो उस बदअखलाकी का बुरे कहलाएंगे दुनिया के अंदर। अगर गुनाह तक पहुंच जाएगी तो गुनाह होगा, गुनाह तक नहीं पहुंचेगी तो दुनिया के अंदर हर जगह पर उनको थू थू करेंगे लोग। कहा मेहमान जितना उसका हक था तुम्हारी मेहमानी का, वो उन्हें वसूल कर सकते हो तुम। अगर तुम्हारी निकी मेहमान नवाजी तो उन्हें मार के वसूल कर लो तुम, कि ये तो तुमने किया नहीं, अब लाओ तुम्हें इतने पैसे देने पड़ेंगे, इतना माल देना पड़ेगा, ये तो हमारा राइट था। ये सिखाया जा रहा है, ये उसी पार्ट है, उसी हदीस के अंदर है, वो जो हदीस कहलाती है उसी रिवायत का हिस्सा है। तो यही नहीं मालूम हो गया झूठी है। और कहां से, एक हदीस और सुन लीजिए, वो तिर्मिजी में है और इब्ने माजा, दो हदीस के मजमू में, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की किताब के अंदर जो हलाल, अल्लाह ने अपनी किताब में जिसे हलाल किया है उसे हलाल समझना, अल्लाह ने अपनी किताब में जिसे हराम करार दिया उसे हराम समझना। अब ये तो उसके खिलाफ है। अब एक हदीस की किताब में हमें यह हदीस मिल रही है कि अल्लाह ने अपनी किताब को में जिसे हलाल किया है उसे हलाल समझना, अल्लाह ने अपनी किताब में जिसे हराम किया है उसे हराम समझना, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं। अब एक तो हदीस के नाम पे ये मिल रही है, एक हदीस के नाम पे ये मिल रही है, कहीं ऐसा नहीं हो कि तुम उसी को हलाल हराम समझने लोगो। तो दोनों टकरा रही हैं, आप किसे मानेंगे इसमें से? अब दो चीजों में से एक तो गलत है, दोनों हदीस के नाम पर है। जब दो टकरा रही हैं और दोनों हदीस की किताबों के अंदर है, तो एक सही है और एक गलत है। जैसे पिछली किताबों के अंदर था, वो तालीम भी है जो सही है, वो तालीम भी है जो लोगों ने भर दी। हम कैसे सही माने? कुरान से जो मैच कर रही है वो सही होगी, जो कुरान से टकरा रही है वो गलत, हमारे पास एक कसौटी है। ऐसे ही जब हमें दो रिवायतें मिल रही हैं हदीस की किताबों के अंदर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये भी कि जो अल्लाह ने अपने कलाम के अंदर जिसे हलाल ठहराया उसे हलाल समझना, और जिसे अल्लाह ने अपने कलाम में हराम समझाया उसे हराम ठहराया उसे हराम समझना। अब एक दूसरी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से मिल रही है कि देखो बड़े गांव तक ये लगा के कहने वाला ये मिलेगा बड़ा पेट भरा कि अल्लाह ने जिसे हलाल ठहराया उसे हलाल समझना, अल्लाह के कलाम को अपने लिए काफी समझना, और अल्लाह ने जिसे हराम ठहराया उसे हराम समझना, कहीं तुम ऐसा मत कर बैठना। तो अब ये दो टकराती हुई चीजें मिल गई, आप किसे मानेंगे? एक को तो छोड़ना है ना, एक को गलत मानना है।
तो जो कुरान से टकराती है उसे हम कैंसिल कर देंगे, जो कुरान के मुताबिक है उसे ले लेंगे। तो जब हमने उसे कैंसिल कर दिया तो उसी के अंदर ये चीज भी है, वो मिसलहू माहू एक और नाजिल किया इसी के मिसल। अल्लाह ने तफसीलात, नबी तफसीलात बताएंगे, नमाज कैसे अदा करें नबी तो बताएंगे, कहा को नमाज कायम करना, हम लेंगे उन्हीं से, लेकिन इसके मिसल नहीं है वो। वहां तो बहुत सी चीजें गलतियां भी आ सकती हैं, इसमें कहा इसमें गलती दाखिल नहीं हो पाएगी। इसलिए दुनिया में आज तक किसी ने यह तहकीक नहीं की कि इसमें कितनी आयतें ज़ईफ हैं और कितनी मौज़ू हैं। ये किसी ने जरूरत की कि सर इसे भी जरा सा कर लीजिए ना कि इसमें कितनी ज़ईफ हैं, कितनी मुनकर हैं, कितनी सही हैं, कितनी मरफू हैं, कितनी के कुछ नहीं, इसके हर हर हर्फ ठीक है, सारी तहकीक वहां हो रही है कितनी ज़ईफ हैं कितनी सही हैं। तो फिर मिसल कैसे हो जाएगा? मिसल तो आपके अमल ने खुद साबित कर दिया कि मिसल नहीं है। कुरान कह रहा है कि ये इसके मिसल नहीं है, और किसी जगह जो ये नाविल हुआ इसके मिसल तुम कहीं से नहीं ला सकते, ये निकाह तुम नहीं बना सकते। ये लोग कह सकते हैं, मैं दिखा दूं आपको आयत, लोग कह सकते हैं साहब वो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुआ, हम थोड़ी लिख रहे हैं। हालांकि उस बात का तो बहुत लंबा जवाब है, लेकिन कहा तू भी सूरत में मिसली, ये निकाह कि तुम बनाकर दिखाओ, कहा लाओ एक। अब ये ले आए कि साहब ये है उस एक और है उनके उसी कुरान के मिसल ले आए। कुरान कह रहा है लाओ, नहीं ला सकते, तो अगर ले आए ना तो ला नहीं सकते, कुरान कह रहा है, तो फिर उस पर तहकीक भी तो बैठे कर रहे हैं कि झूठी थी या सच्ची थी, खुद ही मान लिया कि उसके मिसल नहीं है। अगर तुम सच्चे हो अपने दावे में तो फिर अल्लाह को छोड़ देना, अल्लाह के कलाम को, और बाकी कहीं से लाकर दिखा दो, इसके मिसल नहीं ला सकोगे। आयत नंबर 23 तक पहुंचे हम सूरह अल बकरा की, आयत नंबर 24 से जिंदगी रही, 24 से फिर आइंदा 10 शुरू होगा। सुभान अल्लाह।